रात को छत पर से धम धम की आवाज क्यों आती है? रात का समय प्रेत काल का समय माना जाता है। इस समय बुरी शक्तियों का प्रभाव काफी ज्यादा रहता है, जिसके कारण से ही आपने देखा होगा कि रात में भूत प्रेत दिखने की संभावना होती है। बहुत बार ऐसा होता है कि रात में डर लगता है और इसके पीछे भी बुरी शक्तियों का होना होता है, क्योंकि रात में बुरी शक्तियों का प्रभाव बहुत ज्यादा होता है, जिसके कारण से हमें डर लगता है। और इसी तरह से बहुत बार ऐसा होता है कि हम रात को आराम करने के लिए सो रहे होते हैं और ऐसे में रात को छत से धम धम की आवाज आने लग जाती है, और बहुत बार ऐसा हमारे साथ हुआ भी है। तो अगर ऐसा कुछ आपको सुनाई दे तो इसके पीछे कोई बड़ा कारण होता है। और आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में जानेंगे कि रात को छत पर से धम धम की आवाज क्यों सुनाई देती है। तो आइए इस बारे में विस्तार से जानें। दोस्त, रात में धम धम की आवाज सुनाई देने के पीछे एक नहीं बल्कि अनेक कारण मौजूद है। गरुड़ पुराण जैसे ग्रंथ भी इस बारे में काफी कुछ बताते हैं। तो आइए जानें। नंबर 1, भूत प्रेतों या बुरी शक्तियों की उपस्थिति। दोस्त, शिव पुराण के अनुसार रात में धम धम की आवाज सुनाई देने के पीछे का एक कारण भूत प्रेतों या बुरी शक्तियों का होना भी माना जाता है। असल में गरुड़ पुराण के मुताबिक रात में विशेषकर 12 बजे से लेकर 3 बजे के बीच में अगर रात को छत पर से धम धम की आवाज सुनाई देने का मतलब घर में भूत प्रेतों की मौजूदगी या फिर किसी बुरी शक्ति का होने का संकेत है, क्योंकि 12 बजे से लेकर 3 बजे तक का समय प्रेत काल या राक्षसी बेला कहलाता है, और इस समय रात में छत से धम धम की आवाज आने का मतलब है घर में किसी बुरी शक्ति की मौजूदगी है। ऐसे में आपको मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर घर के बारे में पूछना चाहिए। नंबर 2, पूर्वजों की आत्मा कुछ संकेत देना चाहती है। दोस्त, गरुड़ पुराण में बताया गया है कि जब किसी घर में पितृदोष होता है तो ऐसे में पूर्वजों की आत्माएं घर वाले लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए दीवारों का कंपाना, घर में छम छम की आवाज आना और छत से धम धम की आवाज आने जैसे कई संकेत करते हैं। और इसका मतलब है कि अगर आपके घर की छत पर से धम धम की आवाज आ रही है तो यह पितृदोष होने का संकेत है। दूसरा कि यह संकेत देता है कि आपने श्राद्ध सही समय पर नहीं किया है, जिससे पितरों को शांति नहीं मिली है और इसी कारण से यह आवाज आ रही है। नंबर 3, तांत्रिक प्रयोग का प्रभाव। दोस्त, तंत्र शास्त्र के अनुसार रात को छत पर से धम धम की आवाज सुनाई देना संकेत देता है कि आपके घर पर तांत्रिक क्रियाओं का प्रयोग किया गया है। असल में क्या होता है कि दुश्मन लोग क्या करते हैं कि तांत्रिक क्रिया करते हैं जिसका प्रभाव छत पर डाल देते हैं। ऐसे में घर की छत पर से रात को धम धम की आवाज आना, पैरों की आहट होना और परछाई से डर लगाना जैसी घटना होती है। और इसी प्रकार से हो सकता है कि आपके घर पर किसी ने तांत्रिक प्रभाव किया हो और इसी के कारण से छत पर से धम धम की आवाज आ रही है। नंबर 4, किसी आत्मा की मौजूदगी होना। गरुड़ पुराण के अनुसार तब किसी स्थान पर किसी की रहस्यमय या दुखद मृत्यु हुई हो और उसकी आत्मा मुक्त न हो पाए, तो ऐसे में रात में घर की छत पर से धम धम की आवाज सुनाई देना आम बात होती है। और छत से आने वाली धम धम की आवाज यह संकेत देता है कि आज भी वह आत्मा यहां पर मौजूद है। असल में यह बात बिल्कुल सत्य है, क्योंकि हमारे यहां पर ऐसा हो चुका है। किसी की आत्मा घर के आसपास थी जो कि घर की छत पर धम धम की आवाज करती थी। तो ऐसा भी हो सकता है। नंबर 5, किसी स्थान विशेष पर ऊर्जा असंतुलन होना। वास्तुशास्त्र के अनुसार रात में छत पर से धम धम की आवाज सुनाई देना संकेत दे सकता है कि आपके घर में वास्तु दोष है। असल में वास्तु के मुताबिक कई बार घर में उत्तर पश्चिम दिशा में दोष होता है और ऐसे में छत के ऊपर कुछ अपवित्र या अशुद्ध वस्तु रखी होती है।
तो ऐसे में रात में धम धम की आवाज सुनाई दे सकती है। अगर आपके घर की छत पर से धम धम की आवाज आती है तो ऐसे में आपको किसी ज्योतिष या पंडित के पास जाना चाहिए और घर की स्थिति के बारे में पूछना चाहिए, ताकि अगर घर में कोई बुरी शक्ति हो, घर में कुछ अशुभ हो, घर में वास्तु दोष हो, तो ऐसे में इस बारे में हमें पता चले और इसका इलाज समय पर हो सके। तो आशा है कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। अब आपको कुछ पूछना है तो कमेंट कर देना। वैसे अब कमेंट में यह भी बताइए कि आपके घर की छत पर धम धम की आवाज कैसे और कब से आ रही है और क्या इसका समाधान अब तक हुआ कि नहीं, ताकि हमारे अन्य यूजर इस बारे में अधिक जान सके। वीडियो के अंत में बोले ओम नमः शिवाय।